जानते हैं वो कौन-सी चीज़ें हैं जो शरीर में बलगम को बढ़ाती हैं और कौन-सी चीज़ें हैं जो शरीर से बलगम को कम कर सकती हैं। फ्रेंड्स, शरीर में बलगम इसलिए बनता है कि यह बलगम आपके फेफड़ों में धूल, मिट्टी और बैक्टीरिया को जमने से बचाए रखता है और श्वसन तंत्र के काम में बाधा ना आए और वह अपना काम अच्छी तरह से कर सके, इसका ख्याल रखता है। अगर किसी व्यक्ति के शरीर में बलगम बढ़ जाता है तो उसे कई तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। बलगम बनने के कारण सांस में दिक्कत होने लगती है और साथ ही साथ लगातार खांसी और नाक बहने की समस्या भी होने लगती है। इसलिए शरीर में बलगम बनना अच्छी बात नहीं है। कुछ ऐसी खाने की चीजें हैं जो शरीर में बलगम की मात्रा को बढ़ाते हैं। ऐसे में अगर आप इनका ज्यादा सेवन करेंगे तो इससे बलगम बढ़ने लगेगा। इसलिए आपको इन चीजों का सेवन कम कर देना चाहिए या पूरी तरह से छोड़ देना चाहिए जो बलगम को बढ़ाता हो, ताकि बलगम आपके फेफड़ों में ना बढ़े और आपका शरीर इस समय फैली हुई बीमारी से लड़ने के लिए तैयार रहे। वैसे तो सभी फलों और सब्जियों में नेचुरल तरीके से पोषक तत्व पाए जाते हैं और आपकी हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं, लेकिन इनमें से कुछ चीजों का लिमिट की मात्रा में सेवन करना ही ठीक रहता है। आलू, पत्ता गोभी, केला, मक्का और कॉर्न से बने दूसरे प्रोडक्ट आपके फेफड़े में म्यूकस यानी बलगम को बढ़ाते हैं। इसी तरह ब्रेकफास्ट में खाए जाने वाले कुछ फूड्स जैसे ब्रेड, पास्ता, अंडे, दही, मक्खन, चीज और आइसक्रीम के ज्यादा सेवन से भी फेफड़ों में बलगम बढ़ता है। तो इसलिए इनका सेवन आपको बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए। इसके अलावा कुछ पेय पदार्थ भी हैं जो आपके शरीर में बलगम को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि चाय, कॉफी, सोडा और अल्कोहल। ये चीजें शरीर में बलगम को बढ़ाने के साथ साथ शरीर की इम्यूनिटी को भी कमजोर करते हैं। तो अब जानते हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जो आपके फेफड़ों में जमे हुए बलगम को बाहर निकाल देती है और आपके शरीर में जो बलगम बनने की प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को धीमी कर देती है, जिससे आपके शरीर में बलगम बननी धीरे धीरे बंद हो जाती है। तो आपको इन चीजों का सेवन जरूर करना चाहिए। विटामिन सी से भरपूर सभी खट्टे फल आपके शरीर में बलगम को घटाते हैं और शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। इसलिए आपको संतरा, मौसमी, नींबू, आंवला, स्ट्रॉबेरी इन सभी का सेवन अच्छी मात्रा में करना चाहिए। इसके अलावा पत्ते वाली हरी सब्जियां, टमाटर, इन सब का भी प्रयोग खूब करना चाहिए, क्योंकि इनमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि सांस की नली को खोलने का काम करते हैं और इनके सेवन से शरीर में बलगम कम होता है। प्याज खाइए, यह भी बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। प्याज यानी कि अनियन कोल्ड को ठीक करता है, खांसी बुखार को ठीक करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और गला खराब है तो गले को ठीक करता है। इसके लिए आप एक प्याज को कद्दूकस कर लें, उसका जूस निकाल लें और 4 चम्मच जूस आधे गिलास पानी में घोलकर पी लें। ऐसा आप दिन में 2-3 बार कर सकते हैं। इसके अलावा कच्चा लहसुन खाइए। कच्चा लहसुन बलगम को पैदा करने से रोकता है और लहसुन वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और फंगल इन्फेक्शन को भी रोकता है। आपको सुबह खाली पेट 1 या 2 लहसुन की कच्ची कलियां खानी है। अगर आप ऐसे ना खा सकें तो लहसुन की कलियों को क्रश कर लें, साथ में 1 चम्मच शहद मिला लें और फिर खाएं। शहद का सेवन भी बलगम को खत्म करने के लिए अच्छा है। अदरक का सेवन करें। अदरक आपकी छाती में बलगम को सुखा देती है और नए बलगम को बनने से रोकता है। अगर आपको बलगम की प्रॉब्लम है तो आप अदरक का सेवन करें। इसके लिए आप अदरक की चाय बना सकते हैं। 1 से 1.5 इंच लंबे अदरक को कद्दूकस कर लीजिए या फिर किसी चीज से क्रश कर लीजिए और इसे 1.5 कप पानी में डालकर अच्छे से उबाल लीजिए। अगर आप चाय पीने के शौकीन हैं तो इसमें चाय पत्ती भी डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें इसमें आपको दूध ऐड नहीं करना है, ना ही चीनी ऐड करनी है। आपको सिर्फ इस तरह से सादा चाय बनाकर ही पीना है। आप चाहें तो इसमें आधा चम्मच गुड़ मिला सकते हैं। गुड़ भी कफ को कम करने का काम करता है। इस चाय को आप दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। इससे बलगम जो जमी हुई है वह निकल जाएगी। पाइन एप्पल का जूस पीजिए। पाइन एप्पल यानी कि अनानास, यह बलगम को शरीर से बाहर करने में हेल्प करता है। पाइन एप्पल में एक एंजाइम होता है जिसका नाम है ब्रोमेलिन। यह शरीर से बलगम को बाहर निकालने में हेल्प करेगा और पाइन एप्पल एंटी इंफ्लेमेटरी भी होता है। छाती में अगर सूजन है तो उस सूजन को कम करता है जिससे बलगम बाहर आती है। तो आपको 1 दिन
दिन में 1 गिलास पाइनएप्पल जूस पीना है या फिर पाइनएप्पल का पूरा फायदा लेना चाहते हैं तो पाइनएप्पल फल को ऐसे ही खाएं। आप सुबह या दोपहर को पाइनएप्पल खा सकते हैं। अगली चीज इस्तेमाल करनी है छोटी इलायची। छोटी इलायची शरीर में बलगम पैदा होने से रोकती है। इसके लिए आप जो अदरक वाली चाय बनाएंगे उसमें 1 या 2 छोटी इलायची बारीक कूट कर डालनी है और उस चाय को पीना है, या फिर खाना खाने के बाद 1 या 2 इलायची को मुंह में डालकर चूसते रहें, इससे भी बलगम कम होती है। अगर आप इन चीजों को हर दिन प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ दिनों में ही आपके शरीर में एक्स्ट्रा बलगम बननी बंद हो जाएगी, सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। लेकिन जिनकी बीमारी थोड़ी पुरानी है उनको थोड़ा समय लगेगा, लेकिन हफ्ते के अंदर ही आपको इसका बहुत ज्यादा असर देखने को मिलेगा और इनके रेगुलर प्रयोग से बलगम की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो आई होप आपके लिए ये जानकारी लाभदायक सिद्ध होगी। थैंक यू।